हेलो एवरीवन, वेलकम टू फार्मारुक्स यूट्यूब चैनल। फार्मारुक्स के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे बलगम के बारे में। तो हम सीखेंगे बलगम होने के कारण क्या होते हैं, फिर उसके लक्षण क्या होते हैं और कैसे हम ये कंडीशन का इलाज कर सकते हैं। तो सीखेंगे डिटेल में बलगम के बारे में कि उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। साथ ही जानेंगे कि यही बलगम या फिर जो कफ है वो हमारे फेफड़ों में जमा हो जाते हैं तो उसको हम कैसे निकाल सकते हैं। तो सीखते हैं डिटेल में बलगम के बारे में आज के लेक्चर में। तो एक्सपर्ट लेक्चर बाय अमर सर, असिस्टेंट प्रोफेसर एंड फाउंडर ऑफ फार्मारुक्स। थैंक यू फॉर बीइंग फार्मारुक्स फैमिली। सीखे दवाइयों के बारे में, उनके बेसिक यूज, डोज, साइड इफेक्ट, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस, वो भी 1 साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, सरल भाषा में फार्मारुक्स के ऐप पर। तो सीखे दवाइयों के बारे में डिटेल में डाउनलोड करिए आप फार्मारुक्स की जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल आईफोन ऐप स्टोर पे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर 9016312020 नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब समझते हैं कफ के बारे में सबसे पहले कि कफ क्या है। कि जो हमें खांसी आती है तो एक प्रतिवर्ती क्रिया है कि जिसको हम ऐसा कह सकते हैं कि रिफ्लेक्स एक्शन है हमारी बॉडी की, प्रतिवर्त क्रिया है। और ये स्पेशली हमारे गले को साफ करने का काम करते हैं कि जो बाहरी जलन को साफ करने का काम करता है बलगम। तो जब समय समय पर हमें बलगम आता है या फिर खांसी आती है तो वो स्पेशली हम अपना गला साफ करने के लिए ये एक्टिविटी करते हैं कि जिससे हमारा गला जो है वो साफ रहता है। और बहुत सारी कई ऐसी स्थितियाँ होती है, कंडीशंस होती है कि जिसमें एक से अधिक बार खांसी हो सकती है। तो 3 सप्ताह से ज़्यादा समय तक समझे कि आपको खांसी रहती है तो उसको हम तीव्र खांसी कहते हैं कि जिसको इंग्लिश के अंदर एक्यूट कफ भी कहा जाता है। तो स्पेशली कफिंग का या फिर कफ का कॉन्सेप्ट ये है कि गला साफ करने के लिए हम जो है वो खांसते हैं। बट जब ये प्रॉब्लम लंबे समय तक चलता है और उसमें साथों साथ बलगम भी उसमें प्रोड्यूस होता जाता है, काफ़ी ज़्यादा बलगम आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन को अच्छे से ठीक करना ज़रूरी है। तो गीली खांसी या फिर छाती वाली जो खांसी जो हम कहते हैं कि जिसके अंदर बलगम या फिर कफ या फिर जिसको फ्लैम भी कहा जाता है कि जो एक थूक पैदा करती है और जिससे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं हमें, स्पेशली हमारे फेफड़ों से जुड़े प्रॉब्लम होते हैं, ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम होते हैं। और ये जब आप नींद से जागते हैं या फिर जब किसी से बात करते हैं तो उस समय उसके लक्षण जो है वो काफ़ी बदतर हो जाते हैं कि जो काफ़ी आपको डिफ़िकल्टीज प्रोड्यूस कराती हैं। तो खासकर जब सामान्य सर्दी हमें होती है और उसका संक्रमण होता है किसी भी एलर्जी के कारण या फिर इन्फेक्शन के कारण सर्दी हो जाती है और उसके बाद ये बलगम बनना शुरू हो जाती है, बलगम काफ़ी ज़्यादा बनने लगती है बॉडी के अंदर और फिर गीली खांसी आना शुरू हो जाती है कि जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं वेट कफ। तो ये सब कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको हम कहते हैं कि बलगम प्रोड्यूस होना, बलगम तैयार होना और उसके इलाज करना सही से ज़रूरी है। तो उसके कारण हम समझ लेते हैं कि कौन से कारण से आपको बलगम या फिर खांसी हो सकती है। तो पहला एक कारण बनता है कि स्मोकिंग। अगर आपको स्मोकिंग की आदत है तो उसके कारण भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर जो पोस्ट नजल ड्रिप की जो कंडीशन हम कहते हैं तो उसके कारण भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है कि जो नजल ड्रिप्स के कारण। उसके बाद आपको समझो कि GERD का प्रॉब्लम है या फिर एसिड रिफ्लक्स की बीमारी है तो भी आपको ये हो सकता है। फिर जो RTI हम कहते हैं कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की जो हमारे श्वसन तंत्र जो है पूरा उससे जुड़ा कोई संक्रमण होता है, इन्फेक्शन होता है तो भी आपको बलगम हो सकता है, खांसी हो सकती है। फिर जो न्यूमोनिया होता है या फिर ब्रोंकाइटिस की कंडीशन की जिसमें हमारे फेफड़े सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर, तो उसके कारण भी आपको बलगम हो सकता है, खांसी हो सकती है। फिर जिन लोगों को COPD का प्रॉब्लम होता है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़, तो उनको भी ये हो सकता है। और जिन लोगों को अस्थमा की बीमारी है तो उनको भी बलगम या फिर खांसी आ सकती है। अब उसके लक्षण समझ लेते तो बहुत या बहती हुई भरी हुई नाक, ये एक प्रॉब्लम होता है यहाँ पे कि बार बार बहुत ज़्यादा आपके नाक से जो है वो पानी आता रहता है कि जिसको रनी नोज भी कहते हैं या फिर नाक बहना जैसी कंडीशन हम सिंपली कहते हैं। फिर जो हमारे गले के पिछले हिस्से में तरल पदार्थ के बहने का एहसास होता है और उसको फिर नाक से टपकना वो शुरू हो जाता है। तीसरे कुछ संकेत है कि तो बार बार गला साफ करना कि आपको काफ़ी बार जो है वो कफिंग होती है, बार बार गला साफ करते हैं आप
फिर कई बार जब आप खांसी के दौरान आपके खांसी में खून भी आता है, या फिर जो बलगम है बलगम के साथ खून भी आता है, तो ये भी प्रॉब्लम होती है। फिर गले में खराश जैसा हो जाता है, आपकी आवाज़ बैठ जाती है, स्वर बैठ जाता है, गड़गड़ाहट और सांस की तकलीफ। मतलब कि जब चेस्ट को एग्जामाइन किया जाए, अगर आप चेस्ट का एक्सरे निकालते तो इस तरह से आपको प्रॉपर कफ जमा हुआ एक्सरे के अंदर देखने को मिलेगा। साथों साथ दूसरी कंडीशन हम देखें तो जब उसको स्टेथोस्कोप से चेक करते तो गड़गड़ाहट काफ़ी देखने को मिलेगी, सुनने को मिलेगी वहाँ पे, और सांस की तकलीफ, मतलब कि पेशेंट को सांस लेने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है, और आपके मुंह में जलन जैसा फील होता है या फिर खट्टा स्वाद। तो ये कुछ संकेत या फिर उसके जो लक्षण है वो हमें देखने को मिले जब आपको बलगम या फिर खांसी होती है। तो इसको ठीक कैसे करें कि अगर कुछ घरेलू उपाय हम देखें, होम रेमेडीज़ देखें, तो आप जो है वो डाइट में कुछ ऐसे पदार्थ ले सकते हैं, जैसे कि आप जो है वो हनी ले सकते हैं, मतलब कि जिसको शहद हम कहते हैं। मिल्क एंड टर्मेरिक को कॉम्बिनेशन में ले सकते हैं कि जो हल्दी वाला दूध जो हम सिंपल कहते हैं वो आप लेना शुरू करो। खाने में जो है वो आपका गार्लिक होना चाहिए, लहसुन जो हम कहते हैं। फिर लेमन और सिन्नामन और हनी, ये तीनों का कॉम्बिनेशन, कि जो नींबू है, सिन्नामन मतलब कि जो हमारी दालचीनी है, और हनी मतलब कि शहद, ये तीनों का कॉम्बिनेशन बना के आप लीजिए। फिर जिंजर वाली टी लीजिए, कि जब आप चाय बनाए तो उसमें अदरक का प्रमाण बढ़ाइए। फ्लैक्स सीड्स को आप यूज़ करें अपने मुखवास के अंदर। हॉट पेपर्स भी आप यूज़ सकते हैं, मतलब जो लाल मिर्च होती है। और ब्रांडी, तो ब्रांडी में स्पेशली ये रहता है कि आप जो है उसकी जो है वो उससे मसाज करें, कि ब्रांडी को लेकर आपका जो चेस्ट का जो रीजन है या फिर आपके जो कमर का जो पोर्शन होता है, तो छाती के आगे की साइड और पीछे की साइड, दोनों साइड जो ब्रांडी है उससे जो है वो आप मसाज करें। स्पेशली मसाज ही करना है, उसको ओरली नहीं लेना है, वो खास ध्यान रखें कि सिर्फ और सिर्फ मसाज के पर्पज़ से आप उसको यूज़ कर सकें, जिससे भी काफ़ी जो है वो आपको बलगम में फ़ायदा होता है। फिर हम बात करते हैं वसा काकी की, जो एक हर्बल ट्रीटमेंट है, कि जो वसा काकी जो लीफ आते हैं, कि जिसको हम अडुलसा कहते हैं, कुछ लोग अर्डूसी कहते हैं, और सिंपली उसको इंग्लिश में वसा का भी कहा जाता है। तो जो उसके जो पत्ते आते हैं उसको डायरेक्टली पानी में उबाल के और उसका जो काढ़ा बनता है वो भी आप ले सकते हैं, या फिर उसके जो पत्तों को ड्राई करके इस तरह से जो पाउडर बनाया जाता है वो भी आप शहद में मिलाकर ले सकते हैं, या फिर डायरेक्टली जो उसके लीफ का जो एक्सट्रैक्ट है वो आप पीते हैं उसका जूस जैसा बनाकर, तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। तो मार्केटेड फॉर्मुलेशंस हम देखें वसा का के, तो आधा तोड़ा वसीका करके जो सिरप भी आती है, कॉफ सिरप, कि जिससे आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक से जुड़ी बीमारियां काफ़ी कम होती हैं, कि जिसको अलग अलग नाम हम उसके देखें तो आधा तोड़ा वसीका उसका नाम है। फिर उसको मालाबर नट भी कहा जाता है, अडुलसा भी कहा जाता है, आधा तोड़ा वासा या फिर वसाका कहा जाता है, अडूसा कहा जाता है, अर्डूसी कही जाती है। तो ऐसे बहुत सारे उसके अलग अलग नाम है, कि जो आयुर्वेदिक दवाइयों में यूज़ होता है, होम्योपैथिक दवाओं में यूज़ होता है, और यूनानी मेडिसिन में, क्योंकि ये सबसे असरदार एक हर्बल मेडिसिन है, कि जो आपका जो कफ है और उसके अंदर जो म्यूकस होता है, कि जिसको हम बलगम कहते हैं और फ्लैम कहते हैं, कि वो काफ़ी हद तक वो कम कर देता है और उसको हमारी बॉडी में से बाहर निकाल देता है। फिर हिमालय का ही दूसरा एक कॉफलेट सिरप आता है, वो भी आपको काफ़ी फ़ायदेमंद देता है, कि जिसके अंदर पवित्र तुलसी है, फिर शहद उसके अंदर है, और जो मुलेटी की जिसको हम ल्यूकोराइस कहते हैं या फिर यष्टिका मधु भी कहते हैं हम, तो ये कॉम्बिनेशन भी यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कॉफलेट करके जो सिरप आती है वो भी आप यूज़ करते हैं, कि जब आपको काफ़ी ज़्यादा बलगम हो जाता है, तो ये एक हो गए हर्बल उपाय या फिर होम रेमेडीज़ हो गई कफ को कम करने के लिए, बलगम को कम करने के लिए। अब जानते हैं कुछ ऐसे मेडिसिन्स कि जो आप ले सकते हैं, जैसे कि एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं, डिम्यूल्सेंट्स होते हैं, म्यूकोलाइटिक, एंटीटर्सिव एंड ब्रोंकोडाइलेटर्स, की जो अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शंस देकर आपके फेफड़ों में जमा हुआ जो कफ होता है वो कम करते हैं, कि जो म्यूकस जो जमा हो जाता है, कफ जो जमा हो जाता है, उसको कम करने का काम करते हैं। कि सबसे पहले देखें तो फेरेंजियल डेम्यूल्सेंट्स, मतलब कि जो हमारे म्यूकस मेम्ब्रेन होती है
उसके ऊपर एक ऐसे प्रोटेक्टिव लेयर बना देती है कि जिससे जब आपको कॉफ होता है, बलगम होता है, तो वहाँ पे आपको दर्द होता है कई बार रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर, फिर वहाँ पे अंदर सूजन आ जाती है। तो ऐसे कंडीशन को ठीक करते ये दवा के, तो इसमें एक पॉपुलर हम प्रोडक्ट देखें तो वो है स्ट्रेप्सिल्स। और स्ट्रेप्सिल्स में भी आप देखो यहाँ पे लिखा है कि चेस्टी कॉफ, और उसके लॉजेंजेस आते हैं, म्यूकोलाइटिक्स होते हैं, और जो दवाई है उसके अंदर वो है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड। तो ये वाला भी आप यूज़ कर सकते हैं कि जिसके अंदर लॉजेंजेस, कॉफ ड्रॉप्स है, लिंकटसिस, कि जिसके अंदर ग्लिसरीन होता है, ल्यूकोराइज वगैरह होता है, कि जो स्पेशली जब आपको ऐसे बलगम होते हैं तो उसको कम करने के लिए ये हेल्प करता है। फिर जो कुछ सिरप्स आते हैं कि जिसके अंदर हम कहें तो ऐसे इंग्रेडिएंट्स की जो एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे काम करते हैं, जिनके एग्जांपल हम देखें तो पोटेशियम आयोडाइड, सोडियम या फिर पोटेशियम साइट्रेट, गुएफेंसिन उसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। जब आप कॉफ सिरप परचेस करते हैं तो उसमें ये इंग्रेडिएंट देखना चाहिए कि गुएफेंसिन यहाँ पे देखो लिखा है, जो ब्रोवी से करके जो उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन है, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। फिर उसमें बाल्सम आता है वसा का और एमोनियम क्लोराइड। तो ये मेडिकेशंस को एक्सपेक्टोरेंट कहा जाता है कि जो बलगम को ट्रीट करती है। फिर एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोकाइनेटिक्स के अंदर म्यूकोकाइलाइटिक्स जो होते हैं, जिसके अंदर आप देखो तो आपको उनके कंटेंट के अंदर ब्रोमहेक्सिन देखने को मिले, एम्ब्रोक्सोल हो या फिर कार्बोसिस्टिन। तो यहाँ पे आप ये सिरप में देखो एम्ब्रोक्सोल भी है, गुएफेंसिन भी है, यहाँ पे भी आप देखो तो ब्रोमहेक्सिन है, तो और यहाँ पे भी गुएफेंसिन उसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये दवाई अभी आपके बलगम को काफ़ी कम कर देती है, और एसिटाइलसिस्टिन भी उनके अंदर एज अ इंग्रेडिएंट ऐड होता है। फिर कॉफ सेंटर को सप्रेस करने वाले, मतलब कि कॉफ जो बनता है हमारी बॉडी के अंदर, तो उसको कम प्रोड्यूस कराएगी ये दवाइयाँ, जैसे कि कोडिन है, फॉल कोडिन है एंड इथाइल मॉर्फिन। तो यहाँ पे तीनों कॉफ सिरप को आप कंपेयर करो तो उसमें आपको एक इंग्रेडिएंट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे भी आप कोडिन देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है कि कोडिन फॉस्फेट कॉफ सिरप, यहाँ पे भी आप कोडिन उसके इंग्रेडिएंट के अंदर देख सकते हैं। तो जब कॉफ सिरप के अंदर कोडिन होता है तो वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर जो प्रीवियस जो हमने मेडिसिन देखी वो सूट नहीं हो रही, तो बलगम को कम करने के लिए, फेफड़ों में जमा कॉफ को कम करने के लिए ये ओरली सिरप्स आप यूज़ कर सकते हैं। फिर कॉफ सेंटर को सप्रेस करने वाली दूसरी कुछ दवाइयाँ देखें तो नॉस्कैपिन है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान है एंड क्लोफेनडाइनॉल। तो यहाँ पे आप ये वाली सिरप में देखो तो ये जगह पे आप देखो तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड लिखा है, ये 100 ml वाली जो सिरप है। तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फान एक काफ़ी पॉपुलर मेडिकेशन है कि जो बलगम को कम करने के लिए यूज़ की जाती है। फिर दूसरे कुछ ऐसे एंटीहिस्टामाइंस देखे कि जिसके अंदर क्लोरफिनारामाइन है और डाइफेनहाइड्रेमिन है एंड प्रोमेथाजिन। तो ये भी कई बार कॉफ सिरप्स के अंदर दूसरे जो एंटीटसिव्स के साथ, म्यूकोलाइटिक्स के साथ कॉम्बिनेशन में, तो यहाँ पे आप देखो डाइफेनहाइड्रेमाइन यहाँ पे प्रेजेंट है, टर्पिन हाइड्रेट है, एमोनियम क्लोराइड है, सोडियम साइट्रेट एंड मेंथॉल। तो ये मेडिकेशन भी क्या करती है, आपका जो खांसी है, बलगम है, उसको कम करती थी, जिसका आप प्रोडक्ट देख रहे हैं कि कफरेक्स करके उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन है। फिर ऐसे मेडिकेशन की जिसको ब्रोंकोडायलेटर्स हम कहते हैं कि जो सालब्यूटामेल एंड टर्ब्यूटालिन। तो यहाँ पे आप ये दोनों जो सिरप है उसके अंदर ब्रोंकोडायलेटर्स जो है वो ऐड किए कि यहाँ पे आप देखो कि सालब्यूटामेल प्रेजेंट है और उसके साथ एम्ब्रोक्सोल है। तो ये कॉम्बिनेशन वाले भी कॉफ सिरप्स यूज़ किए जाते हैं बलगम को कम करने के लिए। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके डोज, साइड इफ़ेक्ट, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन। 1 साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में एक्सेस करें। उनके PDF, PPT, सभी लेक्चर्स फार्मारॉक्स के ऐप ऊपर अफोर्डेबल प्राइस में, और डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन फार्मारॉक्स। व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। एंड्रॉयड यूज़र एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर से, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। गुड लक एंड ऑल द बेस्ट।